दिल की आवाज को इजहार कहते हैं कि मेरी जान, दिल की आवाज को इजहार कहते हैं, झुकी हुई निगाह को इकरार कहते हैं। सिर्फ पाने का नाम ही इश्क नहीं मेरी जान, कि सिर्फ पाने का नाम ही इश्क नहीं मेरी जान। कुछ खोने को भी प्यार कहते हैं, कि कुछ खोने को भी प्यार कहते हैं।